अल्लाह ने इस परिंदों को ऐसी आवाज़ दी है जो आपको हैरान कर देंगी। नंबर 1, हॉर्न स्क्रीमर। इसकी आवाज़ सुन के ऐसा लगेगा जैसे कोई गधा ज़ोर से चला रहा हो। नंबर 2, ऑस्ट्रेलियन बस्टर्ड। इस पंछी की आवाज़ ऐसी गहरी और भारी है कि सुनकर ऐसा लगेगा जैसे कोई शेर दहाड़ा हो। नंबर 3, ब्लैक कॉलर स्टारलिंग। इस पंछी की आवाज़ ऐसी है जैसे कोई छोटा बच्चा ज़ोर ज़ोर से रो रहा हो। नंबर 4, लायर बर्ड। ये परिंदा तो मिमिक्री का उस्ताद है, जैसे गाड़ी का हॉर्न, कैमरे का क्लिक और किसी और परिंदे की बिल्कुल आसानी से आवाज़ निकाल लेता है। बेशक अल्लाह बेहतरीन बनाने वाला है।